Cell membrane is mainly consist of lipid and protein. Cell membrane is mainly consist of lipid and protein. Lipid part is represented by phospholipid or phosphoglyceride. Lipid part is represented by phospholipid or phosphoglyceride. It is present in form of bilayer. Next one likhe. Phospholipid is amphipathic. AMPHIPATHIC. Phospholipid is amphipathic substance. Amphipathic substance having hydrophilic head and hydrophobic tail. It is arranged in such a manner that hydrophobic tail is towards the inner side. And hydrophilic head is towards the outer side. In order to protect it from aqueous environment of the cell. मतलब समझ में आया इसका? ये दो लेयर है फॉस्फोलिपिड के, ठीक है? ये हेड है, ये टेल है. हेड जो है हाइड्रोफिलिक है, मतलब वाटर लविंग है, वो बाहर की तरफ होगा. टेल जो है हाइड्रोफोबिक है, वो अंदर की तरफ होगा. पर्पस क्या है? इन वाटर हिटिंग टेल्स को, जो वाटर को प्यार नहीं करते, उनको अंदर की तरफ रखना, जो बाहर के पानी है उससे बचा के, टू प्रोटेक्ट, ठीक है, इन ऑर्डर टू प्रोटेक्ट हाइड्रोफोबिक टेल फ्रॉम द एक्वस एनवायरमेंट ऑफ सेल. ठीक है, तो ये तो हमारा लिपिड पार्ट, ठीक है. नेक्स्ट वन लिखे. जो मेम्ब्रेन प्रोटीन होता है, क्या नॉट क्लियर? व्हाट इज नॉट क्लियर बताओगे? क्या वीडियो इज नॉट क्लियर और व्हाट आई हैव सेड इज नॉट क्लियर? वीडियो नहीं क्लियर है? किसी का वीडियो क्लियर नहीं आ रहा है? वीडियो क्लियर नहीं है? वॉइस नॉट क्लियर? क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर.
क्लियर है, मैक्सिमम लोग तो क्लियर बोल रहे हैं भाई, तुम्हारे पार्ट में देखो कुछ नेट का प्रॉब्लम होगा। ठीक है, देखो जो प्रोटीन होता है मेम्ब्रेन प्रोटीन, उसको ऑन द बेसिस ऑफ ईज ऑफ एक्सट्रैक्शन, ईज ऑफ एक्सट्रैक्शन मतलब क्या हुआ, अच्छा बड़ा तो लिखा यार, ईज ऑफ एक्सट्रैक्शन, इसे ही बड़ा लिखूं, ये कितने आसानी से आप मेम्ब्रेन से प्रोटीन को निकाल सकते हो, ठीक है, उसके बेसिस पे हम मेम्ब्रेन प्रोटीन को दो टाइप में डिवाइड करते हैं। राइट ऑन, मेम्ब्रेन प्रोटीन, राइट ऑन, मेम्ब्रेन प्रोटीन इज डिवाइडेड इनटू टू डिफरेंट टाइप, मेम्ब्रेन प्रोटीन इज डिवाइडेड इनटू टू डिफरेंट टाइप्स ऑन द बेसिस ऑफ ease of extraction, on the basis of ease of extraction, those membrane protein which can be removed easily from the membrane are referred as extrinsic protein or surface protein, are referred as extrinsic protein or surface protein and those protein which cannot be removed easily from the membrane, are referred as intrinsic protein or integral protein, are referred as intrinsic protein or integral protein. Next one, लिखे, those protein which can be removed easily from membrane are referred as extrinsic protein or surface protein. Are referred as extrinsic protein or surface protein, and those which cannot be removed easily, and those which cannot be removed easily from membrane are referred as intrinsic protein or integral protein. ठीक है ना, किसी भी मेम्ब्रेन में कितना प्रोटीन होगा और कितना लिपिड होगा वो वैरी करता है, कि हाउ मच अमाउंट ऑफ प्रोटीन विल बी देयर एंड हाउ मच अमाउंट ऑफ लिपिड विल बी देयर, एंड दैट मेनली डिपेंड्स अपॉन द व्हाट फंक्शन परफॉर्म बाय दैट पर्टिकुलर सेल। फॉर एग्जांपल आरबीसी के केस में अगर आरबीसी के मेम्ब्रेन को आप देखेंगे तो इट हैज 52% ऑफ प्रोटीन एंड 40% ऑफ लिपिड। थर्ड ऑन, अमाउंट ऑफ लिपिड एंड प्रोटीन इन मेम्ब्रेन, amount of lipid and protein in membrane is variable it depends upon function performed by cell, For example,
इन केस ऑफ आरबीसी मेम्ब्रेन, फॉर एग्जाम्पल इन केस ऑफ आरबीसी मेम्ब्रेन 52% ऑफ प्रोटीन, 52% ऑफ प्रोटीन एंड 40% ऑफ लिपिड इज देयर. 52% ऑफ प्रोटीन एंड 52% ऑफ प्रोटीन एंड 42% ऑफ लिपिड इज देयर. ठीक है, लिख लिया. In case of RBC membrane, 52% of protein and 40% of lipid is there. 52% of protein and 40% of lipid is there. Okay. Next point, likhe. Apart from lipid and protein, apart from lipid and protein, glycolipid, glyco means sugar, so sugar plus lipid, glycolipid and glycoprotein is also present in membrane. Glycoprotein is also present in membrane. Glycolipid and glycoprotein is also present in membrane, which acts as surface antigen. Which acts as surface antigen. अगर surface antigen याद होगा तो मैंने आपको बैक्टीरिया में बताया था, अलग अलग बैक्टीरिया, जैसे ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में वी हैव पिकोइक एसिड एज अ सरफेस एंटीजन. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट लिखिए. इन मेम्ब्रेन कोलेस्ट्रॉल इज आल्सो प्रेजेंट. इन मेम्ब्रेन कोलेस्ट्रॉल is also present, which helps in stabilizing structure of membrane. जल्दी से डायग्राम बना लीजिए फिर आगे बढ़ते हैं. Which helps in stabilizing structure of membrane. जो सबसे फेमस मॉडल है ना मेम्ब्रेन का, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन का जो सबसे फेमस मॉडल है, दैट इज फ्लूइड मोज़ेक मॉडल. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट लिखिए. मोस्ट फेमस मॉडल ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन is fluid mosaic model. Most famous model of plasma membrane is fluid mosaic model, given by Nicholson and Singer in 1972, given by Nicholson and Singer in 1972. अभी क्वेश्चन आता है कि क्यों इनका मॉडल जो है एक्सेप्टेड है, बाकियों बहुत इससे पहले भी बहुत सारा था, ग्रॉटर एंड ग्रेंडल का था, रॉबर्टसन का यूनिट मेम्ब्रेन, वो सब एक्सेप्टेड नहीं है, बट ये जो मॉडल है, दिस मॉडल इज एक्सेप्टेड. तो ऐसा क्या है कि ये मॉडल एक्सेप्टेड है, रेस्ट आर नॉट एक्सेप्टेड? तो इसके पीछे जो रीजन है, ठीक है, वो ये है, इन्होंने अपने मॉडल को एक लाइन में डिस्क्राइब किया. इन्होंने कहा आइसबर्ग्स ऑफ प्रोटीन आर फ्लोटिंग इन ओशन ऑफ लिपिड. मतलब ऐसा समुद्र है जो लिपिड का बना हुआ है, जिसमें प्रोटीन के जो बर्फ है वो प्रोटीन है, वो फ्लोट कर रहा है,
मतलब इन्होंने कहा कि इनका जो मेम्ब्रेन है इट इज क्वासी फ्लूइड इन नेचर, क्वासी फ्लूइड इन नेचर। क्वासी फ्लूइड का मतलब क्या हुआ कि ना तो सॉलिड है ना लिक्विड है, नाउ एंड बिकॉज ऑफ दिस क्वासी फ्लूइड नेचर ऑफ मेम्ब्रेन व्हाट विल हैपन, दिस प्रोटीन मॉलिक्यूल कैन लिव विद इन द ओवरऑल बायलेयर। सो लैटरल ये प्रोटीन ऐसे करके रोटेट कर सकता है ऐसे, सो द लैटरल मूवमेंट ऑफ प्रोटीन इज पॉसिबल एंड दिस इज नोन एज फ्लूडिटी ऑफ मेम्ब्रेन, वी कॉल इट फ्लूडिटी ऑफ मेम्ब्रेन। एंड बिकॉज ऑफ द फ्लूडिटी ऑफ मेम्ब्रेन, आवाज नहीं है, आवाज नहीं आ रही है, वॉइस है, क्लियर है, आ रही है, कमिंग है सर, सर दो लोगों को नहीं आ रही है, बाकी को आ रही है, क्या करूं बताओ, दो लोगों को नहीं आ रही है, बाकी लोगों को आ रही है। फिर से सुन लो मैंने क्या कहा, जो सबसे एक्सेप्टेड मॉडल है प्लाज्मा मेम्ब्रेन का, ठीक है, वो फिर से सुन लो, शुरू से बता रहा हूं। दैट वॉज प्रपोज बाय निकोलसन एंड सिंगर इन 1972, इन्होंने प्रपोज किया। उन्होंने कहा, इन्होंने अपने पूरे मॉडल को एक लाइन में डिस्क्राइब किया, इन्होंने कहा आइसबर्ग्स ऑफ प्रोटीन आर फ्लोटिंग इन ओशन ऑफ लिपिड, मतलब एक ऐसा समुद्र है जो कि लिपिड का बना हुआ है और उसमें जो हमारा प्रोटीन मॉलिक्यूल है वो फ्लोट कर रहा है, ठीक है, बर्फ है। मतलब इनके हिसाब से जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो क्वासी फ्लूइड नेचर का है, ना तो सॉलिड है ना लिक्विड है, ठीक है। एंड बिकॉज ऑफ दिस क्वासी फ्लूइड नेचर ऑफ दिस मेम्ब्रेन, दिस प्रोटीन मॉलिक्यूल कैन मूव विद इन द ओवरऑल बायलेयर, दैट इज लैटरल मूवमेंट ऑफ प्रोटीन इज पॉसिबल एंड दिस इज नोन एज फ्लूइडिटी ऑफ मेम्ब्रेन। एंड बिकॉज ऑफ दिस फ्लूइडिटी ट्रांसपोर्ट अक्रॉस मेम्ब्रेन इज पॉसिबल। तो इन्होंने ये अपने मॉडल से ये दिखाया कि मेम्ब्रेन के क्रॉस ट्रांसपोर्ट कैसे होता है, इससे पहले किसी किसी ने नहीं दिखाया था, एंड दैट्स व्हाई दिस मॉडल इज मोर एक्सेप्टेड विद रिस्पेक्ट, और द एक्सेप्टेड मॉडल ऑफ मेम्ब्रेन विद रिस्पेक्ट टू अदर मॉडल्स। इसको हम लोग एक्सेप्ट करते हैं, बाकी को नहीं करते, ठीक है। थर्ड डाउन, मोस्ट एक्सेप्टेड मॉडल ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन, मोस्ट क्या पॉज्ड हो गया, मोस्ट एक्सेप्टेड मॉडल ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज फ्लूइड मोज़ेक मॉडल, मोस्ट एक्सेप्टेड मॉडल ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज फ्लूइड मोज़ेक मॉडल गिवन बाय निकोलसन एंड सिंगर, गिवन बाय निकोलसन एंड सिंगर इन 1972। Given by Nicholson and Singer in 1972. According to them, within inverted comma likho, according to them, icebergs of protein are floating in ocean of lipid. Icebergs, I-C-E-B-E-R-G-S, icebergs of protein are floating, F-L-O-A-T-I-N-G, floating in ocean of lipid. Ocean of lipid. Take it. Protein in ocean of lipid. अब मैं क्या करूं, वॉइस ब्रेक हो रहा है तो मैं तो कुछ कर नहीं सकता हूं। सबके लिए वॉइस ब्रेक हो रहा है क्या यार? जागृत आपके आपका ही हो रहा है, बाकी लोग का नहीं हो रहा, मैं क्या करूं बताओ। क्या करूं, मैं कुछ नहीं कर सकता।
icebergs of protein are floating in ocean of lipid. Next one likhe, according to them, plasma membrane is quasi fluid. Quasi. Plasma membrane is quasi fluid in nature, because of which protein molecule can move within the overall bilayer. Protein molecule can move within the overall bilayer can move within the overall bilayer. This lateral movement of protein molecule, this lateral movement of protein molecule within the overall bilayer is known as fluidity of membrane. And because of this fluidity, transport across membrane is possible. अब देखो ये जो लिपिड का लेयर है ऊपर वाला, ठीक है, ये ऐसे हो सकता है और ये वाला ऐसे हो सकता है. ट्रांसपोर्ट अक्रॉस द मेम्ब्रेन इज पॉसिबल. ठीक है, अब देखो ये जो लेयर है लिपिड का ऐसे हो सकता है, ये लेयर ऐसे हो सकता है. इसको हम लोग कहते हैं फ्लिप फ्लॉप. दिस मूवमेंट इज रिफर्ड एज फ्लिप फ्लॉप. तो ये जो फ्लिप फ्लॉप है, इट कैन बी सोन बाय लिपिड बाय लेयर, नॉट बाय प्रोटीन. तो नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, इन मेम्ब्रेन Lipid bilayer can show flip flop. Whereas protein cannot. ठीक है, नेक्स्ट हेडिंग लिखिए, फंक्शन ऑफ मेम्ब्रेन. वॉइस ब्रेक कर रहा है मेरा. पता नहीं यार, कुछ कह रहे नहीं. रिया कह रही है हाँ. फंक्शन ऑफ मेम्ब्रेन. फर्स्ट पॉइंट लिखे, बिकॉज ऑफ द क्वासी फ्लूइड नेचर ऑफ मेम्ब्रेन, फॉलोइंग फंक्शंस कैन बी परफॉर्म्ड बाय मेम्ब्रेन. हाँ गौरांगी बोलो, क्या बोल रहे हो गौरांगी? फ्लिप फ्लॉप, FLIP, FLOP,
फ्लिप फ्लॉप, ठीक है, बिकॉज ऑफ द फ्लूइड नेचर ऑफ मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेन कैन परफॉर्म फॉलोइंग फंक्शन, लिख लीजिए फिर मैं एक करके एक्सप्लेन कर दूंगा. फर्स्ट लिखिए सेल ग्रोथ, सेल सेपरेशन, सेल ग्रोथ, सेल सिक्रीशन, सेल डिवीजन, सेल रिपेयर, फॉर्मेशन ऑफ इंटर सेलुलर जंक्शन एंडोसाइटोसिस एंड ट्रांसपोर्ट. लिख लीजिए. लिख लिया, ओके ना. तो सेल ग्रोथ क्या होता है? जब तक मेम्ब्रेन एक्सपैंड नहीं करेगा तब तक सेल ग्रो नहीं कर सकता. तो एक्सपेंशन ऑफ सेल इज रिक्वायर्ड फॉर ग्रोथ ऑफ सेल. दूसरा मैंने कहा सेल सिक्रीशन. सेल के अंदर या सेल के बाहर भी कोई भी सब्सटेंस अगर डिलीवर होता है तो हमेशा पैकेज्ड फॉर्म में होता है. और वो जो पैकेजिंग होता है, जैसे मान लो ये पेन डिलीवर करना है किसी जगह से किसी जगह पे, तो ये पहले मेम्ब्रेन से पैकेजिंग होगा और उसके बाद डिलीवर होगा. तो दिस डिलीवरी ऑफ सब्सटेंस टू इंट्रासेलुलर टारगेट इज रिफर्ड एज सेल सिक्रीशन. उसके बाद सेल डिवीजन. अभी हमने पढ़ा नहीं है लेकिन आगे पढ़ेंगे अगले वाले चैप्टर में. सेल डिवीजन के दो मैथड होते हैं, सेल प्लेट और सेल फरो मैथड. तो सेल फरो मैथड जो होता है वो विदाउट सेल वॉल के इन्वेजिनेशन के हो ही नहीं सकता. उसके बाद हमने कहा सेल रिपेयर. अगर मान लीजिए कहीं पे मेम्ब्रेन में ब्रेक आ गया या कहीं पे कोई लीकेज है तो उसको जो वहां पे चिपकने का जो काम करेगा ना वो मेम्ब्रेन का ही होता है, ठीक है. उसके बाद आता है हमारा फॉर्मेशन ऑफ इंटरसेलुलर जंक्शन. आपने पढ़ा होगा जूलॉजी में टाइट जंक्शन, गैप जंक्शन पढ़ा है ना टिश्यू वाले चैप्टर में, पढ़ा है कि नहीं? टिश्यू वाले चैप्टर में पढ़ा है कि नहीं? टाइट जंक्शन, गैप जंक्शन पढ़ा है, हाँ या नहीं? यस, नहीं. टिश्यू अभी हुआ नहीं है, अच्छा वहां पढ़ेंगे, एनिमल किंगडम का पार्ट है. उसके बाद आता है एंडोसाइटोसिस, मतलब मूवमेंट ऑफ सब्सटेंस इनसाइड द सेल. तो विदाउट मेम्ब्रेन के हेल्प के कोई भी चीज अंदर आ नहीं सकता और बाहर एक्सोसाइटोसिस ही नहीं हो सकता. तो अंदर बाहर मूवमेंट में. ये जो ट्रांसपोर्ट है ये सबसे इंपॉर्टेंट, लिख लीजिए एक पॉइंट लिख लीजिए. ट्रांसपोर्ट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ सेल मेम्ब्रेन. ट्रांसपोर्ट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ सेल मेम्ब्रेन. It can be passive or active. It can be passive or active. Passive transport takes place without expenditure of energy.
passive transport takes place without expenditure of energy, and it is along the concentration gradient, and it is along the concentration gradient that is from a region of higher concentration to region of lower concentration, whereas active transport takes place against the concentration gradient, that is from region of lower concentration to higher concentration with the utilization of metabolic energy. ठीक है, इसको हम लोग डिटेल में करेंगे ट्रांसपोर्टिंग प्लांट वाले चैप्टर में, ट्रांसपोर्टिंग प्लांट्स में सब पढ़ना है। ठीक है, नेक्स्ट हेडिंग लिखिए। नेक्स्ट हेडिंग इज एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम। नेक्स्ट हेडिंग इज एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम। ये जो हमारा एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम है, दिस एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम कंसिस्ट ऑफ फोर थिंग्स, दैट इज एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गॉल्जी बॉडी, लाइसोसोम एंड वैक्यूल। चार चीज इसमें इंक्लूडेड है, याद रखिएगा, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गॉल्जी बॉडी, लाइसोसोम एंड वैक्यूल। दे आर कंसिडर्ड टूगेदर, हम इनको एक साथ कंसिडर क्यों, बिकॉज दे वर्क इन कोऑर्डिनेटेड मैनर, सब मिलके साथ में काम करते हैं। राइट ऑन, इट कंसिस्ट ऑफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम गॉल्जी बॉडी लाइसोसोम एंड वैक्यूल। They are considered together because they work in coordinated manner. ठीक है, ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, नेक्स्ट हेडिंग लिखिए एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम।
एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. दे आर कंसिडर्ड टुगेदर, दे आर कंसिडर्ड टुगेदर बिकॉज दे वर्क इन कोऑर्डिनेटेड मैनर, बिकॉज दे वर्क इन कोऑर्डिनेटेड मैनर. ठीक है, नेक्स्ट हेडिंग इज एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. फर्स्ट में लिखिए, फर्स्ट टाइम ऑब्जर्व्ड बाय पॉटर. ठीक है, अब इसको थोड़ा समझिएगा. जब आप एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को देखेंगे तो व्हाट यू विल ऑब्जर्व, ये जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, इट इज इन कॉन्टिन्यूएशन विथ आउटर न्यूक्लियर एनवेलप. ठीक है, इसका सिग्निफिकेंस आपको बाद में चलेगा. ठीक है, तो आउटर न्यूक्लियर एनवेलप से ऐसे कॉन्टिन्यूएशन में होगा. ठीक है, एंड इट इज नेटवर्क ऑफ टाइनी ट्यूबुलर स्ट्रक्चर, ऐसे करके ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होगा. ठीक है, जो कि आउटर एंडो न्यूक्लियर एनवेलप से कॉन्टिन्यूटी में होगा. ठीक है, ये जो है, अच्छा मैं तेज पढ़ा रहा हूं क्या, तेज पढ़ा रहा हूं मैं, चलो किसी को तेज लग रहा है, चलो कोई नहीं. मैंने क्या कहा, ध्यान से देखिए, मैंने कहा कि ये जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, इट इज इन कॉन्टिन्यूटी विथ न्यूक्लियर एनवेलप. ठीक है, ये इट इज नेटवर्क ऑफ टाइनी ट्यूबुलर स्ट्रक्चर, ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है छोटे छोटे, जो कि आउटर न्यूक्लियर एनवेलप से कॉन्टिन्यूटी में. मतलब देखिए, तो फिर ये क्या हो गया हमारा, ये हमारा हो गया न्यूक्लियस. ठीक है, ये हमारा हो गया आउटर न्यूक्लियर एनवेलप. ठीक है, और ये जो है हमारा, ये है हमारा न्यूक्लियर पोर, ये भी आगे आएगा इसी चैप्टर में. ठीक है, ओके. अब देखिए, हमने दो तरीके का बनाया. तो हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को दो टाइप में डिवाइड करते हैं, रफ एंड स्मूथ. ठीक है, रफ एंड स्मूथ ऑन द बेसिस ऑफ वेदर राइबोसोम इज प्रेजेंट और नॉट ऑन इट्स सरफेस. ठीक है, तो अगर राइबोसोम इसके सरफेस पे प्रेजेंट है, ठीक है, लाइक दिस, ठीक है, दिस इज राइबोसोम, इसको हम लोग कहते हैं आरईआर और रफ एंडो प्लाज्मिक रेटिकुलम. ठीक है, और अगर नहीं प्रेजेंट है, इसको हम लोग कहते हैं एसईआर और स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. ठीक है, तो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में राइबोसोम है, तो ये राइबोसोम इससे अटैच होगा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से. तो इट इज, अगर आप देखेंगे यूकेरियोट में राइबोसोम, तो लार्जर सब यूनिट होता है वो होता है 60S और स्मॉलर सब यूनिट होता है 40S. ठीक है, तो इस साइड से ये अटैच होता है. तो राइबोसोम इज अटैच्ड थ्रू इट्स लार्जर सब यूनिट. ठीक है, और किसके हेल्प से, विद द हेल्प ऑफ प्रोटीन
राइबोफोरिन। तो राइबोफोरिन एक प्रोटीन होता है जो इस अटैचमेंट में हेल्प करता है। ठीक है, प्रदम लिखिए, कुछ लिखवाया है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, कुछ लिखवाया है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में? नो, राइट ऑन। इट वॉज फर्स्ट टाइम ऑब्जर्व बाई पॉटर, PORTER. It was first time observed by Potter. ठीक, नेक्स्ट पॉइंट लिखे। It is network of tiny tubular structure. It is network of tiny tubular structure. Which is in continuation with outer nuclear envelope, which is in continuation with outer nuclear envelope. आप इसको बना लीजिए ना, मैं दो तीन मिनट का ब्रेक ले रहा हूं, मैं थोड़ा वॉशरूम से आ रहा हूं। ओके, क्या लिखा था लास्ट पॉइंट, क्या लिखा था लास्ट पॉइंट, क्या लिखा था बताएंगे? It is in continuation with outer nuclear envelope. It is in continuation with outer nuclear envelope. ठीक है, next point लिखिए। It is broadly divided into two different types. It is broadly divided into two different types on the basis of whether ribosome is present or not, on the basis of whether ribosome is present or not on its surface. If ribosome is present or not on its surface. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट लिखिए। If ribosome is present, it is known as RER or rough endoplasmic reticulum. RER or rough endoplasmic reticulum. And if it is absent, it is known as smooth endoplasmic reticulum. It is known as smooth endoplasmic reticulum. Next point again. In RER, ribosome is attached through its larger subunit,